नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम उन होम्योपैथिक मेडिसिन्स की जो सुबह जागते ही छींकों में काम आती हैं। यानी कि सुबह आप जागे, आपको छींकें आना स्टार्ट कर देती हैं। सुबह सुबह कफ आना स्टार्ट कर देता है। कफ इतना पुराना हो गया है कि गले में टॉन्सिल्स तक आपके बढ़ने लग गए। जी हाँ, सुबह जागते ही छींके आना, कफ आना और टॉन्सिल्स का बढ़ जाना, ऐसी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको इन परेशानियों से निजात दिलाएंगी। बहुत ही बढ़िया परिणाम मिलते हैं इन मेडिसिन से। हमने बहुत सारे पेशेंटों को ये मेडिसिन दी हैं और आज ये वीडियो बना रहे हैं आपके लिए। शायद आपको ज़रूर लाभ होगा, वीडियो पसंद आएगा। दोस्तों, शुरुआत करते हैं उन होम्योपैथिक मेडिसिन की। सुबह जागते ही छींके आ गई, नाक से पानी आ गया। सुबह जागते ही नाक से पानी आने लग जाता है, छींके आने लग जाती है। तो ऐसी डिजीज़, ऐसी छींकों के लिए सुबह सुबह जो मेडिसिन है होम्योपैथी की, वो है एलियम सिपा। एलियम सिपा 30 सुबह शाम 10-10 बूंदें आप आधा कप पानी में डाल के लें, या ऑन टंग जिप पे 2 से 5 बूंदें आप डाल के सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं। बाय द वे, यदि आप क्रोनिक केस है आपका, काफ़ी समय से ये चीज़ें दे रहे हैं, तो आप सुबह शाम 200 एलियम शिपा 200 सुबह शाम आप ले सकते हैं। आपको कुछ दिनों में ही आराम आ जाएगा। दोस्तों, अगली मेडिसिन है सीपिया। सीपिया 200 सुबह शाम लेनी है। वही 10-10 बूंदें आधा कप पानी में डाल के, या 2 से 5 बूंदें ऑन टंग आपको लेनी है। एलियम शिपा का पेशेंट दुबला पतला होता है, सुबह जागते ही छींकें आ जाती हैं, आप कुछ कर भी नहीं पाते, कुछ काम वगैरह भी करने में मन नहीं लगता। कफ आता है, कफ पीले रंग का होता है, कफ हल्का सा येलोनेस पे होता है, थोड़ा टफ यानी कि थोड़ा हार्ड निकलता है। जागते ही छींकें स्टार्ट हो जाती है। अधिकतर उन भाई बहनों के लिए है जो लॉन्ड्री वगैरह का अपना काम करते हैं, यानी कि पानी में ज़्यादा समय बिताते हैं या पानी में हाथ पैर भीगे रहते हैं। उन लोगों को ये समस्या आती है, तो आप एलियम शिपा 200 सुबह शाम 8-10 मिनट के अंतर से 8-10 बूंदें आधे कप पानी में डाल के ले सकते हैं। इसको आप एलियम सिपा के साथ में भी ले सकते हैं 10 मिनट के गैप से। दोस्तों, अगली मेडिसिन है कालीबाइक्रोमिकम। कालीबाइक्रोमिकम सुबह जागते ही छींके आ रही हैं, बलगम आ रहा है, खांसी ऐसी है कि जब तक कफ निकल नहीं जाता चैन नहीं पड़ता, और कफ भी बड़ा टफ होता है, चिकना होता है, लेसदार। आप थूकते हैं तो एक धागे जैसा थ्रेड बन जाता है, एक धागा बन जाता है कफ का, और वो आपके मुंह को छोड़ नहीं पाता। कफ है, येलो ग्रीनिश कलर का होता है। ध्यान दीजिए, सीपिया में येलो कलर का है, हल्का सा येलो कलर का है। काली बाइक्रोमिकम में येलो सी ग्रीनिश होता है, यानी कि हरा पीले रंग का होता है। काली बाइक्रोमिकम में थ्रेड बन जाता है, धागा बन जाता है। नाक में अल्सर जैसे हो जाते हैं, गोल गोल नेजल पॉलिप बन जाते हैं। इसके साथ ही काली बाइक्रोमिकम में डाइजेशन भी खराब होता है, हाथ पैरों में दर्द आता है। ग्रीनिश कफ रहता है, येलो ग्रीनिश टफ रहता है, वो चिपचिपा होता है, छींके सुबह सुबह आ जाती है, प्लस पेट खराब रहेगा और पैरों में दर्द आएगा। ऐसी कंडीशन में आप काली बाइक्रोमिकम लेनी केवल 30 पोटेंसी है। सुबह शाम 10-10 बूंदें पानी में डाल के, और ऑन टंग ले रहे हैं तो 2 से 5 बूंदें आप ले सकते हैं। ये मेडिसिन्स हमारे हर पेशेंट को हमने दिए, लगभग सबको बहुत ही अच्छा काम किया है। वही अनुभव आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, एक और मेडिसिन है अवाइना सटाइवा। अवाइना सटाइवा का मदर टिंचर। एक गिलास गर्म पानी में आप 30 से 40 बूंदें शुक कर कर करके पिए, आपको हाथों हाथ छींकों में आराम मिल जाएगा, बढ़िया नींद आएगी शाम को आप लेते हैं तो। और ये समस्या आपको काफ़ी दिन परेशान कर रही है, काफ़ी दिनों से पुराना है आपका नज़ला यानी कि जुकाम की प्रॉब्लम है, तो आप इसको सुबह शाम 20 से 25 बूंदें
एवेनस अटावाई की 20 से 25 बूंदें एक गिलास गर्म पानी में सुबह शाम कुछ हफ्ते से कुछ महीने तक लें, आपकी दिक्कतें दूर होती चली जाएंगी। इससे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। वो जो मेडिसिन के नाम मैंने बताए हैं, आप वीडियो एक दो बार देखें, अपने अकॉर्डिंग मेडिसिन सेलेक्ट करें और डिस्क्रिप्शन में आपको सभी मेडिसिनों के नाम मिल जाएंगे, आप वहाँ से नाम देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।